नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सचिन कुशवाहा। हम अपने YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हम कि डेली आपके लिए कुछ ना कुछ नई स्वास्थ्य से संबंधी जानकारी हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे एक ऐसी जादुई होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो एक दवा अनेक रोगों को काबू करने में हेल्पफुल होती है। हाँ दोस्तों, चाहे वो अचानक सर्दी जुकाम होना हो, अचानक बुखार आ जाना होना हो, अचानक कोई व्यक्ति डर के कारण जो है कोई समस्या हो, अचानक जो है सीने में दर्द की समस्या हो, तो ये एक ऐसी समस्या है। ये एक ऐसी होम्योपैथिक दवा है जो एक नॉर्मल सर्दी जुकाम से लेके आपके जो है इमरजेंसी कंडीशन में भी आपको जो है राहत देकर आपको कई समस्याओं से बचा सकती है, आपको समय दे सकती है कि आप पेशेंट को जल्द से जल्द हॉस्पिटल शिफ्ट कर सकें। तो दोस्तों, बहुत इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसे लास्ट तक आपको देखना है। आइए डिस्कस करते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज का विषय है होम्योपैथी का जादू, एक ऐसी दवा जो कई रोगों को काबू करने में कारगर है। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस समय जो ठंड का मौसम चल रहा है और हम जब घूमने जाते हैं, बाहर किसी काम से जाते हैं और कभी कभी अचानक ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ये जो ड्राई कोल्ड एयर है, इसके अचानक एक्सपोजर में आ जाने के कारण सर्दी, जुखाम, बुखार या किसी प्रकार की भी समस्या अचानक हो जाए और बहुत गंभीर रूप से हो जाए, वायलेंटली हो जाए। आपको उदाहरण देता हूँ कि कोई स्वस्थ व्यक्ति, आपके परिवार का सदस्य या कोई भी आपका परिचित बिल्कुल स्वस्थ है और वो बाहर गया या ट्रेन में सफ़र किया और उसके बाद बहुत ज़्यादा बीमार हो गया, उसे सर्दी, जुखाम, सिर दर्द, बेचैनी, दस्त लगना, ऐसी समस्या एक स्वस्थ व्यक्ति को अचानक हो जाए तो इसे कहेंगे सडन एंड वायलेंट अटैक। तो ऐसे सडन वायलेंट यानी अचानक होने वाली समस्याओं के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है दोस्तों, एकोनाइटम नेपेलस। हाँ दोस्तों, एकोनाइटम नेपेलस एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है ऐसी किसी भी समस्या के लिए जो एकदम अचानक से होती है और बहुत ही उग्र तरीका जो है, उग्र रूप अचानक धारण कर लेती है। तो दोस्तों, ऐसी दशा में एकोनाइटम नेपेलस 30 पोटेंसी में हम पेशेंट को 10-10 मिनट से 2 बूंद जो है सीधे जीभ में हम दे सकते हैं या 1 चम्मच पानी में से दे सकते हैं। और आप देखेंगे कि जैसा कि मैंने आपको पिक्चर बताई कि ठंडी हवा लग जाने के कारण, ड्राई कोल्ड एयर हो जाने के कारण अगर सर्दी, जुखाम, बुखार, सिर दर्द, बेचैनी या कोई भी समस्या हो, ये उतना मायने नहीं रखता है, लेकिन वहाँ पर होम्योपैथी ने अपना असर कई बार दिखाया है। और जैसा कि लोगों में एक भ्रम है कि होम्योपैथी धीरे असर करती है, नहीं दोस्तों, होम्योपैथी बहुत तेज असर करती है। बस ज़रूरत है होम्योपैथी की सही जानकारी होने की और कौन सी दवा कहाँ पर देना है, इस बात की सही जानकारी अगर आपको है, आप एक सही चिकित्सक के मार्गदर्शन में चिकित्सक को, अपने डॉक्टर को सही जानकारी देते हैं तो बिल्कुल वो आपको बहुत फास्ट और जल्दी रिजल्ट देंगे। लेकिन ज़रूरत ये है कि आप सही समय पर डॉक्टर के पास पहुँचें, सही जानकारी दें, तो आपको होम्योपैथी का एक फास्ट रिजल्ट भी देखने को मिलेगा। आगे दोस्तों बात करते हैं कि ये जो दवा है, ये केवल ऐसा नहीं है कि ठंडी हवा लग जाने के कारण होने वाली समस्याओं में उपयोगी है, नहीं दोस्तों, गर्मी के मौसम में भी जैसा कि हम देखते हैं
कि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, अचानक हम आ जाते हैं, ठंडा पानी पी लेते हैं, या मौसम परिवर्तन बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्मी से एकदम से ठंडे में आए और फिर समस्या होती है, तो वहाँ पे भी आप इनिशियल कंडीशन में, बीमारी की शुरुआती कंडीशन में एकोनाइटम नेपेलस का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो डोज का तरीका उसी प्रकार होगा कि 2-2 बूंद हम जल्दी जल्दी पेशेंट को देंगे, और जैसे ही पेशेंट को कुछ आराम लगने लगेगा तो हम इस डोज को दिन में 3 से 4 बार कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों, अचानक किसी को एंजाइना या चेस्ट पेन की कंडीशन होती है, और अधिकतर देखा जाता है कि घर में हमारे पास कुछ ज़्यादा जो है साधन नहीं रहते हैं, और कोई व्यक्ति जो है अचानक चेस्ट में पेन हो जाए, उसको सीने में अचानक दर्द हो जाए और रात का समय हो, तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो हमारे डॉक्टर हैं या एम्बुलेंस है उसको तुरंत सूचित कर देना है, और ऐसी कंडीशन में पेशेंट को जो है रिलैक्स जो है लिटा कर, अगर वो बिल्कुल अनकॉन्शियस हो गया है तो ऐसी कंडीशन में जो है CPR देना चाहिए, और हमें एकोनाइट 2 बूंद जो है उसकी जीभ में जो है, अगर वो कॉन्शियस कंडीशन में, होश में है, ऐसी कंडीशन में हम उसे एकोनाइट 2 बूंद जीभ में दे सकते हैं। कॉन्शियस पेशेंट को अपने इस प्रकार से ओरल रूट में मेडिसिन दी जा सकती है। लेकिन पेशेंट एकदम से अनकॉन्शियस हो जाए तो ये सीवियर एमरजेंसी कंडीशन है, आपको जल्दी से जल्दी जो है डॉक्टर पेशेंट को हॉस्पिटलाइज करना है, समय अपना बर्बाद नहीं करना है। हाँ, CPR देना है, क्योंकि ये जो कंडीशन कहलाती है हार्ट अरेस्ट, कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन कहलाती है, और इस कंडीशन में हमें CPR देना ज़रूरी होता है, जिससे हम पेशेंट की जान को बचा सकें। लेकिन हल्का फुल्का चेस्ट पेन है, इस कंडीशन में पेशेंट होश में है, तो हम उसे एकोनाइट जो है 2 बूंद डायरेक्ट उसकी जीभ में दे सकते हैं, और जल्दी से जल्दी जो है हम उसे हॉस्पिटल ले जाएंगे। तो दोस्तों, अब हम अगर नेक्स्ट बात करें कि एकोनाइट कहाँ उपयोगी होम्योपैथिक मेडिसिन है, तो दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति किसी चीज़ से अचानक डर जाता है, कोई बच्चा कोई सीरियल देख के डर गया, या कोई व्यक्ति कहीं किसी जो है ऐसे स्थान से लौटा जहाँ पर क्या है कि कोई जो है कब्रिस्तान था, तो या किसी अंधेरे और रास्ते से आकर जो है उसको कोई समस्या होने लगी, जैसा कि आम भाषा में कहा जाता है कि उसे जो है भूत लग गए हैं, यानी फियर ऑफ घोस्ट, यानी भूत का डर। तो ऐसी कंडीशन में भी, इस प्रकार के केसेस में भी एकोनाइट एक बहुत ही हेल्पफुल मेडिसिन है, और हम एकोनाइट देकर उसकी जो है इस प्रकार की समस्याओं को भी ठीक करने में मदद कर सकते हैं। डर के कारण चाहे उसे बुखार आ रहा हो, या किसी प्रकार का मानसिक टेंशन हो रहा हो, या उसका स्वभाव परिवर्तन हो रहा हो, तो ऐसे केसेस में भी एकोनाइट ने डेफिनेटली अपना असर दिखाया। दोस्तों, अब कुछ सिम्टम्स के बारे में बात करें कि एकोनाइट का पेशेंट जो होता है वो किस प्रकार के सिम्टम्स होते हैं। दोस्तों, उसमें डर का जो है, उसके फेस से डर आपको दिखाई देगा, एंजाइटी दिखाई देगी, बहुत ज़्यादा बेचैन, रेस्टलेस हो जाएगा, एक स्थान पर नहीं लेटेगा, और इसके अलावा जो है दोस्तों वो ये भी बोलेगा कि जो है जल्दी डॉक्टर को बुलाओ, नहीं तो मैं 1 घंटे के अंदर जो है जो मैं नहीं बचूंगा। वो आपको घड़ी अगर आप उसके कमरे में लगी हुई है तो एग्जैक्ट टाइमिंग भी बताता है कि आपको इतनी जल्दी डॉक्टर को बुलाना है, नहीं तो कंडीशन जो है मेरी ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों, एट द लास्ट, एकोनाइट एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो हर घर में होनी चाहिए, क्योंकि फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आप ज़रूर अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलिए, इसके बारे में जानिए, और उसकी सलाह के अकॉर्डिंग एकोनाइट होम्योपैथिक मेडिसिन का आप जो है उपयोग करिए। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें, मेरे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि हम डेली आपके लिए कुछ नई जानकारी लेकर आते हैं, जिससे आप और आपका परिवार स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।